वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों आज मैं आपके लिए एक नई वीडियो लेके आया हूँ, बहुत ही धमाकेदार। इसे देखने के बाद आपको मज़ा आ जाएगा। ये देखिए, ये है वो चीज़ जिससे आपको बहुत ही ख़तरनाक बेस मिलेगी। इसको मैं आपको यूज़ करके दिखाऊंगा और साउंड टेस्ट कराऊंगा इसके ऊपर। ये देखो कितना ख़तरनाक स्पीकर है। और गाइस वीडियो कैसी लगती है कमेंट में ज़रूर बताएं। और जो भी भाई मेरे चैनल पर नया आया है कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब करें। और जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है उनको बहुत बहुत थैंक यू। और एक ये बोर्ड है जिससे इस लो पास फिल्टर की इसमें आउटपुट जाएगी और इससे आउटपुट इसमें आएगी स्पीकर में। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको थोड़ा इसके कनेक्शन बता देता हूँ। इसको हम उल्टा करते हैं। ये मोबाइल की लीड है जो कि यहाँ पे है। यहाँ पे इसके इनपुट दी जाती है। ये मैंने 3.5 mm जैक के साथ यहाँ इनपुट दी है जो कि मोबाइल में यहाँ लगी हुई है। देखिए यहाँ पे आपको इनपुट देनी है और यहाँ पे मोबाइल से इनपुट के बाद यहाँ से आउट निकलेगी जो आपको इस बोर्ड में देनी है, इसके इनपुट में देनी है। और इस बोर्ड को ऑपरेट करने के लिए आपको 12 वोल्ट की सप्लाई देनी पड़ेगी जो इस जगह लगती है। मैं इसकी वायरिंग की वीडियो आपको डाल दूँगा, कमेंट कर देना जिसको इसकी वीडियो चाहिए हो। और इस स्पीकर की वायर ये रही जो कि हमने एक सिंगल चैनल पे दे रखी है इस बोर्ड के। तो चलिए दोस्तों इसकी साउंड टेस्ट कराते हैं आपको। तो दोस्तों अब हम करते हैं सॉन्ग प्ले। सेट तो दोस्तों ऑन ही नहीं किया, ऑन तो कर लेने दो। देखिए इसमें सिर्फ बेस आएगी, वॉल्यूम बहुत हल्की आएगी। देखिए दोस्तों ये बोर्ड इसी से ही चल रहा है। देखिए ये वाइब्रेशन बंद हो गई है, इससे ये वॉल्यूम है, ये इसकी बेस है। और देखिए इसे वॉल्यूम बढ़ाऊंगा तो ये वाइब्रेशन करेगा। चलिए अब इसे कैबिनेट में मुद्दा मारते हैं। तो दोस्तों इसे हम इसको मारते हैं कैबिनेट के अंदर और इसकी देखेंगे कैसा बजता है। अब वॉल्यूम बढ़ाएंगे। और दोस्तों हेडफोन का जरूर यूज़ करें क्योंकि इसमें वॉल्यूम बिल्कुल नहीं आएगी, सिर्फ बेस आएगी। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी लाइक एंड कमेंट जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। गुड नाइट, बाय बाय।